और देखो भाई इधर से हमारे एक चंडल बाबा को लुढ़का के इधर से लपक लपक के जा रहा था और बोल रही थी अरे बचाओ। और तभी मैं लुढ़का के पूरा पेटी पे कर देता हूँ कि तभी सामने मेरे को और एक बंदा दिखता है जो भाग रहा था। हमने कहा भागो। अब भाई इधर तक भागा देखो और एक बंदा पीक पुक करके देख रहा था। मैं लो बेटा लल्लन तो बाबू भाई से कुचल दो। वो वाला बग्गी छग्गी वाला बंदा आकर कुचल देता है और कुचलने के बाद ये पैं करता है। और उसके बाद हमने कहा भाई हम पीछे मुड़ के तेरा किल ले लेंगे खोबजे में। और तभी मैं पीछे मुड़ दे मारता नहीं। और अरे कौन गाधा गुली कर रहा है बे। अब भाई गाधा गुली करता। हमने कहा इसको पेटी पे लॉबी पे करो। और तभी वो गाधा बहुत ज्यादा चालाक चातुर था। हमने कहा पूरा गोबरे है क्या तेरे को अभी बता दे रुको। और उसके बाद जैसे पीपी का भाई डीपी को लेकर हमें तो मारते कि ये पूरा खोबजे में चला जाता है। और उसके बाद ये बना बनता कुछ ज्यादा ही उछल कूद मचा रहा था। हमने कहा रुको बेटा अभी बताते।